अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक अनदर न्यू ब्रांड व्लॉग में। तो गाइस आज जो है ना मौसम बहुत ही हैवी किस्म का बना हुआ है। ये देखें, आप लोग देख सकते हैं ये गांव के नज़ारे। और ये देखो मेरा स्टूडेंट मेरे साथ ये रिंग लाइट उठाई हुई है इसने। और जो है ना मैं वहाँ पे जो है ना वीडियो शूट करने के लिए जा रहा हूँ अपनी, वो जो मैं टिकटॉक पे अपलोड करता हूँ ना डबल रोल वाली वीडियो, तो वो मैं वहाँ पे शूट करने के लिए जा रहा हूँ क्योंकि आज मौसम बहुत ही खूबसूरत बना। 1 घंटा पहले जो है ना यहाँ पे धूप थी बहुत ज़्यादा तेज़ और गर्मी बहुत ज़्यादा थी, और अब आप लोग देख सकते हैं कि आधे घंटे के बाद जो है ना यहाँ पे मौसम बहुत अच्छा हो गया। यहाँ पे प्लाटिंग वगैरह हुई हुई है और यहाँ पे जो है ना नया टाउन बनने वाला है। तो ये देखो छोटे छोटे से बच्चे कुत्ते के, ओए होए कुत्ता मरा हुआ है, कितनी गंदी स्मेल आ रही है। ये देखें आप लोग खूबसूरत नज़ारे देखें, ये देखें क्या ही व्यू नज़र आ रहा है यहाँ से। ये डक्स हैं छोटी छोटी, ये देखें ये अंकल लेके खड़े हुए हैं, ये इनकी है मुझे लगता है। और पता है भाई ज़िंदगी में ठोकर कब लगती है? जब रास्ते में ईंट आ जाए। और भाई टेंशन लेते रहो, मैं नहीं हूँ तुम्हारे साथ। याद है जब हम टीचरों के साथ मजाक करते थे और खूब हंसते थे, अब ज़िंदगी हमारे साथ मजाक कर रही है। ये जो है ना मैंने लोकेशन सेलेक्ट की है, उस बच्चे को मैंने खड़ा किया है यहाँ पे। जो है ना मैं एडजस्टमेंट करूँगा और अपनी वीडियो शूट करूँगा। ये मैंने स्टैंड लगा लिया और देखो आप लोग व्यूज़ चेक करें, क्या ही कमाल किस्म का व्यू आ रहा है। और मैं इस साइड पे लूँगा। अब इसको एडिट करते हैं। आज का व्लॉग बिल्कुल नेचुरल होगा क्योंकि मुझे एक्टिंग आती नहीं। अमीर लोग मुझे फॉलो करेंगे और गरीब लोग मुझे लाइक करेंगे। अब देखते हैं कौन अमीर और कौन गरीब है। कहते हैं मेहनत इतनी खामोशी से करो, अगर हार भी जाओ तो किसी को पता ना चले। इस व्लॉग में मैं फिर आप लोगों को तंग करने आ गया हूँ। अच्छा वहाँ पे कुछ लड़के खड़े नज़र आ रहे हैं, तो मैं उनके साथ जो है ना कुछ साइलेंस जैसे मैं खामोश रहूँगा और वो देखते हैं उनका रिएक्शन कैसा होगा। एक लड़का आ रहा है मेरी तरफ, वो देखो, तो मैं उसकी तरफ जाता हूँ। मैं बिल्कुल खामोश रहूँगा, बोलूँगा नहीं। तो देखते हैं इसका क्या रिएक्शन होगा। ये तो मुझे कोई गुज्जर टाइप लग रहा है, म्यूज़िक श्यूज़िक लगाया हुआ है इसने। हाँ ये हो रहा है कि ये लोग मान रहे हैं। वीडियो बांध दी लोग। अबे साले, जब माफ करना मैं इधर तभी। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। बात नहीं करनी थी। नहीं ऐसा खुसरी ना तो चलो बस करो, फोन बड़ा हो गया। बिल्कुल ठीक हो, साढ़ा चौथा बंदा भी लाया। पब्लिक बैठी हुई। चचा इसके साथ जो है ना करते हैं। काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करने के बाद और आप लोगों को भी इंजॉय करवाने के बाद जो है ना अब मैं वापस जा रहा हूँ और व्लॉग को कर रहा हूँ बंद। अगर आप लोगों को मेरा व्लॉग पसंद आया तो जल्दी से अनफॉलो कर दो, अगर नहीं पसंद है तो फॉलो कर दो। लव यू हो गया।